हेलो एस्पिरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एजुकेशनल हब। तो गाइस, ये मेरा टाइपिंग टेस्ट का क्वेश्चन पेपर है जो कि मैंने पोस्ट कोड 817 JOIT का दिया था। मेरा पेपर 23/7 को हुआ था और मेरी शिफ्ट थी 1 बजे की। तो 1 बजे की शिफ्ट में कुछ ऐसा पेपर आया था एंड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा इस पेपर का PDF लिंक। और गाइस, ये मेरी आंसर शीट थी जो कि मुझे वहाँ से मिली थी। तो मैंने 10 मिनट में 2026 स्ट्रोक टाइप किए थे, जिसमें से मेरी 2 स्पेलिंग मिस्टेक है, एक इस की है और एक और है। और मेरी मिस्टेक ऐसे तो काउंट 0 ही होगी। नेट स्पीड मेरी 40.5 वर्ड पर मिनट आई थी। तो गाइज, अगर आपको कोई भी डाउट है कि टाइपिंग कैसे होती है, अंदर कैसे जाते हैं, कितना टाइम लगता है, अंदर का माहौल एनवायरनमेंट कैसा होता है जब आप टाइपिंग के लिए बैठते हो, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, इस टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और गाइस, ये मेरा चैनल है एजुकेशनल हब और ये मेरे चैनल की फर्स्ट वीडियो है। और मैं, अगर आपका सपोर्ट मिलेगा तो ज़रूर मैं आपके सारे डाउट्स के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, अपनी स्ट्रेटजी शेयर करूंगा कि आप कैसे फुल एक्यूरेसी के साथ 2000+ स्ट्रोक टाइप करें। सो गाइज, आपसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अगेन मैं आपको एक लोगो दिखा देता हूँ, एजुकेशनल हब। गाइज, प्लीज़ सपोर्ट मी एंड लाइक एंड शेयर माय चैनल, बिकॉज यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल देखे मैंने, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन किसी के पास नहीं होगी क्योंकि मैंने खुद टाइपिंग टेस्ट दिया है और रिज़ल्ट आप लोगों के सामने है। तो मैं आपके साथ आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ। सो गाइस, प्लीज़ लाइक एजुकेशनल हब, लाइक, शेयर एंड कमेंट। थैंक यू।